इसको आज हम करेंगे फुल अपग्रेड। कस्टमर का कहना था किसी तरह टाइपिंग और गूगल क्रोम चले वैसा कर दो। इसका कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा वीक था और इसको प्रज्ञा केंद्र में चलाने के लिए कस्टमर बनवा रहे थे और साथ ही इसमें विंडो 7 था। विंडो 7 में अब के बहुत सारे सॉफ्टवेयर नहीं वर्क करता है, इसलिए इसका पुराना बोर्ड को हटाकर हम इसमें i3 का बोर्ड प्रोसेसर का सेटअप लगाकर SSD में विंडो इंस्टॉल कर देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर देना।